السلام علیکم ویورز، میں ہوں عرفان یونس اور آپ دیکھ رہے ہیں جاوا ماسٹر سسٹم ٹیکنالوجی۔ آج میں پھر سے حاضر ہوا ہوں لیسن نمبر 4 کے ساتھ ایم ایس ورڈ 2010 میں۔ آج ہم سیکھیں گے پیراگراف بلاک کا حصہ۔ پیراگراف بلاک میں کیا ہے کیا نہیں، دوستو اس ویڈیو میں چھوٹی چھوٹی چیزیں، بیسک چیزیں میں چھوٹے چھوٹے سٹیپ آپ کو بتا کر اور آپ کو موقع دیتا ہوں پریکٹس کا۔ جب تک آپ پریکٹس نہیں کریں گے تو آپ اس سے فائدہ حاصل نہیں کر سکیں گے۔ جتنی زیادہ ہو سکے پریکٹس کریں، اور بعد میں یعنی ایک دن آپ کے پاس پورا ہوتا ہے، ایک ویڈیو دیکھیں اس کے بارے میں، سارا دن پریکٹس کریں اور آپ میرے کورس کے ساتھ ساتھ ہی ایم ایس ورلڈ کے ماسٹر بن جائیں گے اور آپ جہاں مرضی جاب کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔ چلو دوستو بات شروع کرتے ہیں، کام شروع کرتے ہیں۔ کام شروع کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی چیز کی درخواست ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کریں، ان نون لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ چلو دوستو ہم آپ کو کمپیوٹر سکرین پہ لے جاتے ہیں۔ میرے سامنے یہ ایم ایس ورلڈ 2010 اوپن ہے۔ آج ہم اس حصے کا مطالعہ کرنے والے ہیں، اس حصے کا پورے کا مطالعہ کریں گے ہم۔ اس میں چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی میں وضاحت سے بیان کروں گا۔ اس کے لیے ہمیں اپنا ٹیکسٹ لکھنا ہوگا، جو کہ سب سے پہلا کام ہوتا ہے ٹیکسٹ لکھنا۔ تو دوستو میں یہاں پہ ٹیکسٹ لکھنے کے لیے ایک فارمولا ہی یوز کروں گا۔ یہ ہمارے پاس ٹیکسٹ ہے، اس میں پیراگراف کی ہم سیٹنگ کر سکتے ہیں مختلف طریقوں سے۔ جیسا کہ نام سے واقف ہے، یہ پہلے سب سے ٹیکسٹ سلیکٹ کریں۔ یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں نظر آ رہے ہیں آپ کو، سائن ایسے سگنل کی طرح، آپ جب ان میں سے اس پہ کلک کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ہینڈ رائٹنگ جو ہے وہ لیفٹ ہینڈ سے شروع ہو رہی ہے اور رائٹ ہینڈ پہ ختم ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اب جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ نہیں ہے، جس آپشن پہ آپ ہوں گے وہ یلو کلر کی ہو جائے گی۔ جیسے یہ دیکھو، اب یہ اب ہم اس پہ کلک کرتے ہیں تو یہ سارا کا سارا ٹیکسٹ سینٹر میں آ جائے گا۔ اسی طرح یہ کریں گے تو رائٹ ہینڈ سے تو شروع ہو گئے رائٹنگ، اور لیفٹ ہینڈ پہ آپ کے جو ہے ورڈ جتنے جتنے ہوں گے، جس طرح کا لائن ہوگی اس طرح کا آئے گا۔ اور یہ ہے ہمارے پاس جسٹیفائی، یہ دونوں طرف سے ہمیں سیٹ کر دے گا، ادھر کا ادھر کا ادھر کا سارا۔ یہ آپشن یہاں پہ کافی زیادہ وضاحت کے ساتھ مل جاتی ہیں، لیکن یہاں پہ یوز کیا ہے بائی ڈیفالٹ، ان کو یہاں پہ یوز کیا ہے۔ میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ یہاں سے ہی یوز کریں اور یہی سب سے بہتر ہے۔ یہ بلٹ وغیرہ لگانے کے لیے کام آتی ہیں، جیسے دے دیکھیں جہاں پہ آپ کا انٹر ہے وہاں پہ یہ بلٹ لگ جائے گا۔ اب اگر آپ دو پیرے سلیکٹ کرتے ہیں تو ان پہ اگر بلٹس لگائیں گے تو یہ بلٹس لگ جائے گا، یہ لگ جائے گا، یہ لگ جائے گا، جو بھی آپ لگانا چاہتے ہیں وہ لگ جائے گا، اور یہ اپنے حساب سے مارک سیٹ کر لیتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ نمبرنگ کے لیے استعمال ہوتا ہے، یہ وہی بلٹ ختم کر کے تو اس نے نمبر لگا دیے، یا کوئی اور آپ ٹیبلٹ چوز کر لیں، کوئی فارمیٹ آپ لگا لیں، اے بی سی لگا لیں، یعنی کہ کوئی بھی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اسی طرح یہ بھی یہ اس کا بھی وہی فنکشن ہوتا ہے۔ تو ہم اس کو کنٹرول ویئر سے واپس آئیں گے۔ دوستو یہ جو انڈیکس نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ ڈیکریز انڈیکس ہے اور یہ انکریز انڈیکس ہے۔ انکریز اور ڈیکریز میں کیا فرق ہے میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ آپ نے کوئی ٹیکسٹ لکھا، آپ اس کو کسی ٹیکسٹ ہیڈنگ کے ذریعے آپ یوز کرنا چاہتے ہیں، جیسے دیکھیں اس میں
इंक्रीज कर दिया यानी आगे की तरफ कर दिया और डिक्रीज करने के पीछे की तरफ आएगा, ठीक है। और इसका ज्यादातर यूज हम करते हैं एडम के तौर पर, जब हम कोई एडम इस्तेमाल करते हैं जैसे ये है। उसके अलावा और मैं कुछ बनाता हूँ आपको बताता हूँ, आप इसको यूज कर सकते हैं मुख्तलिफ तरीकों से। मैंने दोस्तों भी कुछ चीजें ली हैं, मैं इसमें चाहता हूं कि ये मेरी हेडिंग है और इस हेडिंग के साथ ये हमारी सब हेडिंग हो जाएगी, तो मैं इसको यहां से इंक्रीज करता हूं, थोड़ा सा इंक्रीज इंडेक्स करता हूं। इंक्रीज इंडेक्स करते ही ये आगे की तरफ थोड़ा सा हो गया। इसका क्या फायदा है मैं ये आपको बताता हूँ, अभी बताता हूँ। और इसी तरह अगर आप इसको यूज करते हैं, इसके अंदर भी आप अगर कुछ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। जैसे वो देखें, मैं इसको और आगे की तरफ ले जाता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। इसको भी अगर आगे कर लेते हैं, अब जो हमारे पास मुख्तलिफ मॉडल हो गया ना, अब इसका इंक्रीज और डिक्रीज का क्या फायदा है? मैं इसको सिलेक्ट किया, यहां पर नंबर में जाऊं, अगर इस फॉर्मेट में जाऊं तो मुझे पता है कि मेरी ये दो से पहले के तो एक नंबर आएगा, फिर ए आएगा और उसके साथ अगर कोई हेडिंग हुई सब हेडिंग हुई तो उसमें ए आएगा। दूसरी हेडिंग को सब हेडिंग के तौर पर इस्तेमाल करें, उस पर रोमन अंदाज के नीचे आएंगे और फिर इस तरह ये आएगा। अगर मैं इसको चूज करता हूँ तो ये देखिए, इसने सब वही किया कि पहली हेडिंग में उसने मुझे नंबर दे दिया, ये जो दे दिया, और ये बाई डिफॉल्ट इसी तरह लगाएगा। अगर आप इस पे कुछ और ऐड करना चाहते हैं, नेम को ऐड करना चाहते हैं, तो ये नंबर नहीं रिपीट होने वाले। और इसके साथ अगर आप कोई नंबर यूज करते हैं, जैसे मैं देखो मैं आपको बताता हूँ, ये मैंने इंट्री किया, ये लिख दी, अब मैं जितनी मर्जी लिखूंगा ये इसी में ही काम करेगा, ठीक है। इसी तरह ये आप जो फासला देख रहे हैं इसके बारे में थोड़ी मैं बताता हूँ उदास से, ये आपके जो बुलेट्स हैं ना, जो आपके बुलेट्स हैं, ये इनके अंदर मार्जिन आ रहा है, ये मार्जिन जो है ना इनके अंदर आ रहा है। अगर आप इसकी अलाइनमेंट लेफ्ट कर देते हैं, यानी कि ये इधर राइट हैंड की तरफ जाने के बजाय इधर को बढ़े, तो ये आपका साथ आ जाएगा। यहां से भी कर सकते हैं, अगर आप इनको इसी तरह रखना चाहते हैं तो यहां से आप थोड़ा सा इंडेक्स को रूलर से रूलर में जाएं, इंडेक्स को, ये तो इंडेक्स को बढ़ाएगा ना, तो ये थोड़ा सा पीछे कर दें इधर, ये देखें, ठीक है। और ये करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये सारे के सारे सिलेक्ट करने पड़ेंगे, ये देखें, मैं इसको थोड़ा सा फासला दे देता हूं इंडेक्स को, यहां से फासला दे देता हूं, ठीक है। देखिए ये इसमें दो फंक्शन होते हैं ना, लेफ्ट एंड इंडेक्स, और ये जो है ना ये यहां पे जाके करेंगे ना तो ये आपका कॉन्टेक्ट आगे जा रहा है, अगर यहां से करेंगे तो ये भी साथ चलता जाएगा, ठीक है। इसलिए हम आपको यहां पे ले जाएंगे जहां पे हमने छोड़ा था, ये देखे, अब ये फासला तो खत्म हो गया। तो मैं अगर उस तरह करना चाहूं तो ये देखें मेरे पास फिर वही हालत में आ गया ना, आप इसको सिलेक्ट करें, इसमें जाएं और यहाँ पे डिफाइन डिफाइन न्यू नंबर फॉर्मेट इस पे आ जाए, इस पे आके ये लेफ्ट हैंड है तो राइट हैंड कर दे इसको, ये देखें ये एबीसी का फॉर्मेट भी एबीसी का हो गया और ये इधर की तरफ हो गया, ये जो इधर की तरफ हो गया और ये आपका फॉर्मेट भी ठीक हो गया, ठीक है। ये जो एबीसी का क्यों हुआ ये आपको मैं बता देता हूं, ये उसी तरह क्यों नहीं रहा, ये असल में हमने यहां से इसको ये बताया नहीं है कि हमारे पास ये टाइम रूम है तो इसको ही आप यूज करें, तो वो यहां से फॉर्मेट जो है ना वो चेंज हुआ था, ठीक है। अब देखेंगे ये हमारे पास आ गया, अब इसको करो, अब इसने ये देखो इसकी तरफ कर दिया, ठीक है, अभी भी फॉर्मेट वो नहीं है। तो चूंकि हमने ये इस नंबर में जाके इसको यूज नहीं किया, इसलिए आपको यह महसूस हो रहा है कि
ये मैं जो गलत करता हूं या मैं जो गलत करके बताता हूं ये आपके लिए बहुत फायदा है, इसी में ही समझ आती है। अगर मैं आपको सब कुछ सही करके बता दूं तो आप गलत करके सही कैसे करेंगे, ये हो सकता ना। आप इसको चूज ना करें। ये आपके पास है जो बाई डिफॉल्ट आ रहा है ना, इसमें हमने किया था ये वाला, ठीक है। अब हम चाहते हैं कि वो करें तो डिफाइन मल्टीप्लो जो है ना वो देखें। अब ये फॉर्मेट होगा और ये हमारे पास उसी तरह का फॉर्मेट आ गया। अब लेफ्ट नंबर या राइट नंबर यहां से कर दें तो ये आपका बिल्कुल ठीक हो गया, वही फॉर्मेट रहा, वही चीज रही और ये आपके ऑप्शन सारे का सारा जो है ना टोटल, सिर्फ ये बेस जो है वो इधर से शुरू हो रहे हैं और सारे का सारा यहां पे है। चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, तो आगे देखते हैं ये जो क्या चीज है। ये हमने कोई टेस्ट लिखना है, ये यहां से शुरू करने के लिए जिस तरह से आप शुरू करते हैं, आप इंग्लिश लिखते हैं तो वो तो ऑलरेडी लेफ्ट से ही लिखेंगे, ऑलरेडी लेफ्ट से ही लिखेंगे जैसे मैं लिखता हूं, ठीक है ना, ऑलरेडी लेफ्ट से ही लिखेंगे। तो इसी तरह अगर आप इसकी तरफ जा रहे हैं यही है, अब मैं यहां से शुरू करता हूं तो ये कसम देखिए हमारा इधर की तरफ आ गया, अब यहां से आएगा। अगर मैं इंग्लिश लिखूंगा तो ये इधर की तरफ आएगा, अगर उर्दू लिखूंगा तो उर्दू की लैंग्वेज है इस तरफ से है। तो दोस्तों मैं उर्दू में आपको कुछ लिख के दिखाता हूं, जैसे देखो शुरू हो रहा है ना तो इधर जा रहा है, ऐसा नहीं कि मैं यहां पर आके नहीं लिख सकता, मैं लिख सकता हूं यहां पर, देखो मैं इसको सिलेक्ट करता हूं तो यहां पर भी कर सकता हूं। क्या होगा, लिखेगा तो उर्दू को इस तरफ से ना, तो इस तरफ से आपकी सेटिंग ठीक से भी आई हुई और ये जो है ना इधर की तरफ लफड़ लिखेंगे यहां पर और जाएगा इस तरफ। जैसे मैं अब उर्दू की तरफ चाहूंगा, देखो उस समय और कुछ कर दिया, ठीक है। तो ये हमारे पास इस तरह का ये फॉर्मेट होता है, इस तरह हम इसकी इस ऑप्शन को यूज करते हैं उर्दू लिखने के लिए और इंग्लिश लिखने के लिए, जिस तरह की आपकी लैंग्वेज है उस तरह। दोस्तों इसमें एक बात और मुझे नजर आ रही है कि मैं उर्दू कुछ लिख के दिखाया आपको, ये जो मैं उर्दू लिखा है एमएस वर्ड में साथ नहीं आता, एमएस वर्ड आपको उर्दू में मजा करेगा। एमएस वर्ड में उर्दू लिखने के लिए एक सॉफ्टवेयर है पाक उर्दू इंस्टॉलर, पाक उर्दू इंस्टॉलर एक सॉफ्टवेयर, आप गूगल पर जाए वहां पर सर्च करें पाक उर्दू इंस्टॉलर, फ्री सॉफ्टवेयर है, फ्री में आपको मिल जाएगा, वो आप डाउनलोड कर लें, उसका आइकन आपको वहां पे नजर आएगा डेस्कटॉप पे, तो वो आइकन जो है उसको वो भी बहुत काम की चीज होती है, उसको रहने देना और इंस्टॉल कर लेंगे तो आपका ऑटोमेटिकली ये हर जगह पे ये साथ रहेगा। यहाँ पे इंग्लिश है इसको ओपन करें और यहाँ पे इंग्लिश उर्दू, ठीक है, ये आपकी लैंग्वेज जो है ना वो शो करेगा। जो मैंने इसको किया हमारे पास इंग्लिश सेट है तो इंग्लिश लिखेगा, अगर उर्दू है तो उर्दू लिखेगा, ये जहां मर्जी लिख सकते हैं, गूगल में जब सर्च करते हैं ना आप वहां पे भी इंग्लिश लिखी जाती है, तो अगर उर्दू लिखनी हो तो पाक उर्दू इंस्टॉलर वहां पे भी ये काम करेगा, ये आपके लिए ऑलरेडी साफ यहां पर मौजूद रहेगा, आपके स्टेटस बार में विंडो में मौजूद होगा। आप इससे कोरल ड्रॉ हो एक्सेल हो कोई सा हो उसमें भी उर्दू लिखना चाहेंगे तो लिख सकेंगे,
अगर उसमें जरूरत हो तो लिखने की मजबूरत हो सॉफ्टवेयर में तो। अच्छा दोस्तों, ये तो था हमारे पास इतना सा फॉर्म जो मैंने आपको बता दिया। ये शॉर्ट है कि आपने जैसे जो तो आपने लिया हुआ है कि इसकी शॉर्टेज करनी है आपने, तो वो कर लें कि पैराग्राफ पहले कौन सा आए, दूसरा कौन सा आए, अगर आखिर ऊपर दिखाना चाहते हैं तो यानी कि स्टैंडिंग आर्डर और डिसेंडिंग आर्डर की सारी की सारी ऑप्शन ये है और इसकी जरूरत नहीं होती, कभी भी ये जरूरत नहीं पड़ती वर्ड में। अगर ऐसा काम होता हम एक्सेल में जाते हैं, ये हमारे पास जो नजर आ रहा है आपको, ये मैंने इसको क्लिक किया था, ये आपकी जो सारी की सारी वो मार्कर जो होता है ना, यानी सारे के सारे निशान वो इसमें मौजूद है। वो कैसे निशान है, ये जो हमारे पास आपको ये जो मैं आपको ये हाईलाइट कर रहा हूँ, ये जो हाईलाइट किया मैंने, ये इंटर का निशान है। जहां जहां इंटर लगाया होगा ये निशान है। आप इससे परेशान ना हो, आप इनको ओपन करके भी काम कर सकते हैं, इनका फायदा है नुकसान नहीं है। इससे आपको पता चलता है ये स्पेस की एक डार्क जो नजर आ रहा है, ये स्पेस का है, ये टैब है। जब आपने गुड सिलाया था तो उसने ऑटोमेटिकली एक टैब यूज की थी। आपके कीबोर्ड पे एक बटन होता है टैब का, क्योंकि पिछली साइड पे होता है वो, तो वो टैब हमने यूज किया हो तो उसकी ये निशानी होती है जहां जहां लगी है। और अगर आप प्रिंट करते हैं तो प्रिंट में ये निशान आपके शो नहीं होंगे, कोई डॉक्यूमेंट अगर आप प्रिंट करना चाहें तो उसमें ये नहीं आते, ये आपकी निशानी के लिए है। अगर आप नहीं देखना चाहते तो यहां से आप इसको क्लिक कर दें। इंडेक्स के बारे में बता दिया मैंने, ये जो डिग्री जो इंडेक्स और इंक्रीज इंडेक्स, इसके बारे में मैंने बताया, ये मैंने आपको बताया, इस ग्रोथ के बारे में बताया, अलाइनमेंट जो सीधी करने के लिए आपको ये सारी की सारी मालूम बात मैंने बता दी, ठीक है। आप परचेस करें और इससे फायदा हासिल करें। ये ऑप्शन जो हमें जब कभी टेबल बनाऊंगा ना, टेबल इंसर्ट टैब में हम जाएंगे ना जब, तो वो टेबल बनाएंगे तो उस वक्त ये होगी। और ये जो है कलर करने के लिए, जैसे कि आपको कोई भी चीज अगर कलर करना चाहते हैं किसी चीज में, ये आप पूरी लाइन को कलर कर देगा, जो भी आप चाहेंगे हाईलाइट कर देगा। देखिए पूरा पैराग्राफ जो है आपने सेट किया हुआ है तो उसको हाईलाइट कर देगा ये, ठीक है। अगर आपके एक हेडिंग है तो हेडिंग को कर देगा कलर। ये देखें आप उसने पूरे पैरे को कलर किया हुआ था तो इसलिए ये पूरे पैरे का कलर आ रहा है, तो मैं इसको नो कलर कर देता हूँ तो खत्म हो जाएगा। अब ये नो कलर मैंने पहले ग्राफ से किया है, हेडिंग से तो नहीं किया, ये हेडिंग ना हमारी तो इससे नहीं किया। अब इससे मुझे नो कलर करना पड़ेगा, ले ठीक है, यानी कि इससे खत्म भी हो जाता ये कलर कर लिया। तो दोस्तों इंशाल्लाह ताला अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि होम टैब के अंदर ये जो आपको नजर आ रही है इनका क्या काम है। ये जो इंडेक्स आपको नजर आ रहे हैं उसमें मैं बहुत वजह से बताऊंगा, और बहुत ही मजे की चीज है, बहुत अच्छी चीज है, एमएस वर्ल्ड में ही ये मौजूद है, और इससे आपका बहुत ज्यादा टाइम सेव हो जाता है, सेफ हो जाता है अगर इसको आप यूज करना सीख जाते हैं, ठीक है। और लाजमी जब आपने कोई बुक्स लिखनी है, कोई डॉक्यूमेंट आपने अगर कोई लिखनी है तो आपको इनका पता होना चाहिए। इंशाल्लाह ताला मैं अगली वीडियो में आपको ये सब कुछ बता दूंगा। और पूरे का पूरा हम टैब जरा हमारा जो है ना वो क्लियर कर देंगे हम इसको कल। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। आपको होम टैब के अंदर अगर आपने मेरी वीडियो देखनी है होम टैब के अंदर कॉपी पेस्ट कर, तो पिछली वीडियो मेरी देखें, यहाँ डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक होगा। और ये भी है होम टैब के अंदर मैंने ये फॉन्ट ब्लॉक का भी है, तो वो भी मैंने बताया हुआ है, वो भी वीडियो आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर, उसका लिंक होगा। और ये भी जो है आप जो मेरी वॉइस को भी आप प्रैक्टिस करते जाएं, बार बार इसको प्रैक्टिस करें और आपके लिए आसानी होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग, अपना ख्याल रखिए।